बंधुगण शीत दिन मानकरे थंडा काश छिंक कफ एवं ज्वर भली समस्या समस्त को हेबाकु लागे। पिलांकठू आरंभ करी बड़ लोकंक पर्यंत समस्ते एथिरे पीड़ित होइथांती। किछि लोकंकु पूरा शीत दिन सारा एही समस्या लागि रुहे। एमितिरे बारंबार बाहरर औषध सेवन करने द्वारा आम स्वास्थ्य उपर खराब प्रभाव पड़ी थाए एवं एही सब औषधर अनेक सारा साइड इफेक्ट मध्य रही थाए। खास करी छोट एवं वृद्ध लोक जो मानकर इम्यूनिटी पावर कम होता है बारंबार से बाहरर औषध देवा द्वारा से स्वास्थ्य उपर खराब प्रभाव पड़ी थाए। यह छड़ा आम रोषे घरे बहुत सारा एमिति जिनिस अच्छी जहां आम जदि ठीक भाव में प्रयोग करवा तेबे थंडा काशरू आमको तुरंत आराम मिलता है। एमिति आज मुझे आपको एक बहुत भल इफेक्टिव रेमेडी बनवा शिखेबी जार सेवन द्वारा आपणकर थंडा काश गलारे जमा कफ छाती रे कष्ट नाक बोहिबा थंडारू हेतुआ मुंड बिंधा एवं ज्वर मध्य आपनको आराम मिलिबो। एहाको बनाया पाए अधिक समय आवश्यकता पड़ी न थाए। आपण एहाको 3 रु 4 दिन पर्यंत इजिली स्टोर करी रखि परिबे एवं छोट पिलांकटु नै बड़ पर्यंत समस्त को देई परिबे। तेबे चलंतु जानिबा एहाको आपण केमिति बनेबे एवं आपण एहार सेवन केमिति करिवे। किंतु ताहा पूर्व मु आपण मानको कहरकि जदि आपण माने जे हम चैनल को सब्सक्राइब करनाते तेबे तळे थिबा सब्सक्राइब बटन ऊपर क्लिक करी हम चैनल को सब्सक्राइब करि नियंतु एवं पाखता नोटिफिकेशन बेल ऊपर निहाते क्लिक करंतु। एहा द्वारा हम जे नूतन वीडियो अपलोड करू ता नोटिफिकेशन आपण माने प्रथम पाई परिबे एवं हम चैनल माध्यम रे बहु किछि शिखण जिंस आपण माने शिखिबा को पाइबे। एही काढ़ा को बनिया पाई सर्वप्रथम आपण एक पात्र गैस रे बसांतु। एबे एथिरे 1 ग्लास पानी ढालंतु। एबे पानी को आपण अल्प गरम करि नियंतु। एबे आमे एथिरे किछि एमिति जिनिस मिसेबा जहा आपनकर छाती रे जमा कफ एवं थंडारू आपनको बहुत शीघ्र आराम प्रदान करिवो। एहा सहित जदि आपनको काश एवं गलारे कष्ट हेउछि तेबे सेथरु मध्ये आपनको बहुत आराम मिलिबो। सर्वप्रथम आमे एथिरे 10 रु 12 टी गोलमरीच पकेबा। गोलमरीच को आपण हल्का क्रश करिबा छेची एथिरे पकांतु। गोलमरीच गला पाए एक बहुत भल रेमेडी अटे। गोलमरीच आपणकर काश थंडा गलारे कष्ट एही समस्त जिनिसरो आराम प्रदान करिथाय कारण यह एंटीबैक्टेरियल होइथाय एवं एथिरे एंटीऑक्सीडेंट रहिथाय जहा आपणकर इम्यून सिस्टम को मजबूत करिथाय एवं आपणको काशरू बंचैथाय। एबे आमे एथिरे मिसेबा 2टी लवंग। 2टी लवंग को आपण हल्का कुटी बा क्रश करी एथिरे मिसांतु। लवंग मध्य एंटीबैक्टेरियल होइथाय जहा काश एवं काश कारणरू गलारे हेउथबा कष्टरू आपनको बहुत शीघ्र आराम प्रदान करिथाय। एहा सहित एहा कफ को मध्य काढिथाय। एबे आमे एथिरे मिसेबा 1 चम्मच जुआणी। जुआणी एंटीबायोटिक एवं एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण रे भरपूर होइथाय एवं थंडा काश शरीरर कष्ट एवं कफरू आपनको तुरंत आराम प्रदान करिथाय। एबे आमे एथिरे मिसेबा अधा छोट चम्मच शुंठी पाउडर। मार्केट रो आपण शुंठी नहीं आसंतु एवं ताहार गुंड प्रस्तुत करी आपण एथिरे मिसांतु। शुंठी सुखिला अदा को कहा जाए। यह आपण को कोनोसी भी पुटुली बनिया दुकान लु बहुत सहजरे मिल जिवो। यह तो आपण समस्ते जानिथिबे अदा थंडा काश पई केते अधिक लाभदायक अटे। एथिरे विटामिन एवं प्रोटीन अधिक मिलिथाय। जदि काहाको कफ वाला काश अधिक थाए तेबे शुंठी पाउडर क्षीर रे फुटै निहाती पियंतु। यह द्वारा गलारे जमा एवं छाती रे जमा समस्त कफ आपणकर बाहरी जाए। यह सहित गलारे कष्ट एवं छाती रे कष्टरू आपणको बहुत शीघ्र आराम मिलिथाय। एबे आमे एथिरे 5 रु 6 टी तुलसी पत्र मिसेबा। तुलसी एंटीबैक्टेरियल होइथाय एवं थंडा काश एवं कफरू आपणको बहुत शीघ्र आराम प्रदान करिथाय। तुलसी आपणको इम्यून सिस्टम को मजबूत करिथाय एवं थंडा जोगो हेउथुबा ज्वर को भी एहा भलो करिथाय। एबे आमे एथिरे जे जिनिस मिसेबा ताहा आपणको कफ को ठीक करिबारे बहुत अधिक इफेक्टिव अटे। खास करी एहा शीत दिन मानकरे अधिक मिलिथाय। यह अटे कंचा हलदी। यह आपको कौन भी परिवा दुकान बहुत सहजरे मिल जिवो। कंचा हलदी 1 चम्मच आपण एहीपरि भाबे छेली एथिरे मिसांतु। यह द्वारा आपको कफ एवं काशरू बहुत शीघ्र आराम मिलिबो। जदि आपको कंचा हलदी न मिले तेबे आपण एथिरे हलदी गुंडर मध्य प्रयोग करि परिबे तो ताहा एते अधिक इफेक्टिव होई न थाए। एबे आमे एथिरे मिसेबा गुड़। गुड़ आपको बहुत सहजरे मिल जिवो। यह थंडा जनित समस्त समस्या पाए बहुत अधिक लाभदायक अटे। यह गरम होइथाय। यह आम गलारे जमा कफ एवं काश को बहुत शीघ्र दूर करिथाय। ता सह गला सरसर एवं गलारे हेउथबा कष्टरू आराम प्रदान करिथाय। यह द्वारा आम शरीर को बहुत गरम मिलिथाय एवं शीत दिन मानकरे जदि आपण एहार प्रयोग करिवे तेबे थंडा काश एवं ज्वर भली समस्या केबे भी हेबो नाही। गुड़ मिसाइबा द्वारा आपनको एते सब फायदा तो मिलिथाय एवं ता सह सह एहा आपनको काढ़ार स्वाद मध्य बढ़ाइथाय जहा फल रे पिला एहाकु सहजरे पी नेबे। बंधुगण एबे आमे एथिरे 2टी गुजराती मिसेबा। गुजराती को हल्का छेची आपण एथिरे मिसांतु।
गुजराती आपणक बंद नाक गଳାରେ खसखस एवं गଳାରେ कष्टरू बहुत शीघ्र आराम प्रदान करिथाय। एही समस्त जिनिस को आपण भल भाबे मिक्स करी बॉयल करि नियंतु। एही काढ़ा को आमे सेते पर्यंत फुटेबा जेते पर्यंत एहा अधा न रहि जिवो। आपण एक ग्लास पानी ढाळिथिले एहा फुटी फुटी जेमिति अधा ग्लास होई जिवो सेते पर्यंत आपण बॉयल करंतु। जेबे एहार क्वांटिटी अधा होई जिवो आपण एहाको एक पात्र को छाडी नियंतु। एहाको ठंडा करी आपण एहार सेवन करंतु। एबे मु आपण को कहि देउछि आपण एहार केउ प्रकार रे सेवन करिवे। एही काढ़ा को जदि आपण कोनोसी बड़ लोक को देउछंती तेबे दिन रे 3 थर आपण 2 चमच लेखाए एहार सेवन करि परिबे। जदि छोट पिला को देउछंती तेबे दिन रे 2 थर 1 चमच आपण छोट पिला को एहा देई परिबे। ठंडा काश कफ एवं ज्वर पाई यह बहुत अधिक इफेक्टिव अटे एवं मार्केट रो मिलुवा औषध अपेक्षा यह बहुत परिमाण रे भलो होइथा है। यह द्वारा आपन को कोनोसी साइड इफेक्ट भोगिबा को पड़ी न थाए। 2 रु 3 दिन फ्रिज बिना आपण यह को स्टोर करी रखि परिबे। पिला बुढ़ा समस्त एहार सेवन करि परिबे। यह को आपणांतु एवं आपन को कोन रिजल्ट मिलिला मते कमेंट करी निहाती जणांतु। जदि आजिर एही वीडियोटी आपन को टिके भल लागे तेबे गोटे लाइक करंतु एवं एमिति प्रकार वीडियो देखिया पय हम चैनल को सब्सक्राइब करंतु। तेबे बंधुगण आज पय एतिकी पुणी देखा हबो नूतन सुंदर अध्याय सह। धन्यवाद।